का छोड़ क्या है और सामूहिक में तो चल नहीं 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 ये तो 3 बजे ठीक अभी तो आम लाए रहा। क्या नाम है चाचा आपका? कन्हैया लाल, कहाँ से हैं? मुरहुआ से, मिर्जापुर। अच्छा, कितना उम्र है आपका? 62 वर्ष। क्या समस्या है आपको? एक इसमें इसको घुमाने में इसमें दर्द होता है। मतलब एक साइड खाली हाथ में भी कि पैर में भी है? नहीं, इसमें नहीं, हाथ में नहीं, केवल इसमें। अच्छा, ये समस्या कितने दिन से है आपका? ये करीब 6 महीने से है। 6 महीने से? और 6 महीने से कहीं इलाज नहीं करा रहे थे? अरे इसके पहले हम इलाज करा रहे थे कि वो गांठ निकला है ना, गांठ वाला। तो कितने समय से इलाज करा रहे हैं वैद्य जी से? वैद्य जी से अभी बस कल से करा रहे हैं। अच्छा, तो कल मतलब आज आपका दूसरा दिन है? दूसरा दिन। तो पहला दिन कराए कुछ 19-20 समझ में आ रहा था? अभी ना, वो बस उसी पर है। अभी उसी पे है। बढ़ा में घटा हम्म हमारा जैसा होगा। हम्म वैद्य जी, क्या समस्या है चाचा का? चाचा का शोल्डर ब्लॉक है। शोल्डर ब्लॉक है? अच्छा, ये किस वजह से हो जाता है? ये हो जाता है, कभी झटका लगने की वजह से भी होता है। अच्छा, एक तरीके से एक साइड सोने से भी हो जाता है। अच्छा अच्छा। तो इसके लिए इसके में कुछ सावधानियाँ कुछ नहीं, बस अब थोड़ा सा वजन काम नहीं करना है, ऐसा जो भी करते रहे, खट्टी चीज़ें इसमें ना खाए, वजन नहीं उठाना है, खट्टी चीज़ें परहेज करना है। ये बस मैंने कहा है, इसमें हो जाती है। एक साइड सोने वगैरह से हो जाता है, तकिया पतला तकिया लगाना है। 6 महीने से चारपाई में सो रहे, हमको लगता है इसी से गड़बड़ी हो। अच्छा, हो सकता है, ये कहा नहीं जा सकता। 6 महीने से चारपाई पर सो रहे हैं। रीजन सब चीज़ों का फायदा ये
मुझे आओ जी चलिए तो पूरे बोल हमसे रहे बोलते हैं तो बढ़िया है। हमें काल की याद है नहीं बताओ की रहे रात की तो तो सूर्या कुमार को बुलवाई याद है नहीं पहला दूसरा कलपुल बोली योग चार साल कुल बोलिए नसीहत तो आप हो गए ठीक है ना ढीला टाइट मत करा अब ढीला ये ठीक है ना बोले कुल बोला ना ढीला देखाई करा देखाई करा नमक कैसे नहीं करेंगे देखाई करा देखाई करा अब एक दिन हो जाए अब एक दिन में हो जाता है सारे लोगों का उसमें कितनी भीड़ लगती सारे लोग करते एक किसी कहीं भी चाहिएगा 7 दिन 8 दिन के नीचे कोई करेगा नहीं एक दिन तो कोई